Hello guys. Shining through the dark, past 1,000 stars, we have come this far. Who we are is just a Hello guys, welcome back to another vlog. We are going to Ghaghra Waterfall. It is about 12 kilometers far from Dhalbhumgarh. I have some fellow friends with me. These are my friends.
सो गाइस टाइम अभी हो रहा है 12:15 दोपहर हो चुके हैं एंड हम लोग गोटासिला पहुंच चुके हैं। यहाँ से कुछ ही किलोमीटर में घाघरा वाटरफॉल है। देख सकते हो रोड का कंडीशन बहुत ही अच्छा है, बिल्कुल ही पक्की सड़क है एंड सराउंडिंग पूरा नेचर वाली है। तो गाइस यहाँ से जो है टेंपल के लिए गोटासिला का टेंपल है, यहाँ से नीचे पूरा पहाड़ है, डाउन में ये मंदिर है नीचे। हम लोग आते टाइम इसे कवर करेंगे। देख सकते हो चारों ओर सराउंडिंग बहुत ही ब्यूटीफुल सराउंडिंग है यहाँ पे चारों ओर। तो गाइस हम लोग घाघरा पहुंच चुके हैं। ये है घाघरा। घाघरा का बोर्ड दिख रहा होगा आप लोगों को। सो गाइस यहाँ से थोड़ी ही दूर में अभी वाटरफॉल है। बाइक हमें साइड में पार्क करनी पड़ेगी रोड के साइड पे और चलना पड़ेगा पैदल। सराउंडिंग देख सकते हो गाइस, बहुत ही ब्यूटीफुल नज़ारा है यहाँ पे। यहाँ से घुसेगा ना, इधर से जाएगा। तो आगे कभी गए नहीं है, पता है? आगे से रास्ता है क्या? थोड़ा आगे रखते हैं ना। हाँ तो वहाँ रख देते हैं हम लोग। सबसे नियरेस्ट कहाँ होगा वहीं। हाँ बोलो, पिकनिक नहीं करना है क्या? हाँ पिकनिक करना है, खाने के लिए सामान लेके आया हो क्या? हाँ हाँ डालेंगे इधर। यार फ्लेवर में मजा नहीं आ रहा। सो गाइस इसी रास्ते से हम लोग आ रहे हैं, इसी रास्ते से हम लोग जा रहे हैं अभी वाटरफॉल की ओर, घाघरा वाटरफॉल। हमारे फ्रेंड्स आगे चल रहे हैं और मैं पीछे। गजब।
झूलना है क्या? झूलेंगे सो वाटरफॉल में नहाने के बाद मैंने नेचुरल फिश मैनिक्योर का भी इंजॉयमेंट लिया। तो गाइस कैसा लग रहा है आप लोगों को बताइए। 92.7 मजा आ रहा है, बहुत मजा आ रहा है भैया। आइए सब तो आइए, देख के जाइए, पूरा मजा लीजिए। नहाने में भी बहुत मजा, पानी भी फुल चिल्ड बियर। सो गाइस अगर आते हो तो ज़रूर अपने साथ खाने पीने की चीज़ें लेकर आओ, क्योंकि आसपास कोई दुकान मौजूद नहीं है। अगर आपको घूमने का शौक है तो इस जगह आप जरूर आइए।
ये काफ़ी बहुत ही अच्छा जगह है। ये झरना है, झरना में आप नहा सकते हैं। बहुत अच्छी अच्छी जगह है यहाँ में, और आगे तो भी बहुत बड़ी जगह है। और क्या बताएं। नहाने और हल्का फुल्का नाश्ता करने के बाद हम लोग निकल चुके थे गोटासिला शिव मंदिर की ओर, जो कि 1.5 किलोमीटर दूर था घाघरा वाटरफॉल से। सो गाइज, इन दोनों का लोकेशन मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा नीचे, घाघरा वाटरफॉल एंड गोटासिला शिव मंदिर का। वन थिंग आई हैव टू टेल यू, घाघरा वाटरफॉल गूगल मैप में कहीं नहीं था, तो मैंने गूगल मैप में इस प्लेस को ऐड कर दिया और मुझे बहुत खुशी हुई कि अब बहुत सारे लोग इसे खोज पाएंगे और यहाँ आके लुत्फ उठा पाएंगे। सो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले एंड बेल आइकन को जरूर दबाना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।